सर। है ना। कल भी क्लास थी देव सर के साथ, आज देव ये सर के क्लास- साथ 10 घंटे की क्लास में कैसा रहा आपका? बहुत बढ़िया, बहुत नॉलेज मिला। देव सर अगर 10 साल का एक्सपीरियंस बोलते तो वो उनकी पढ़ाई में झलकता है कि नहीं झलकता? यस सर, यस सर, झलकता है वो चीज। यस सर। अच्छा, दूसरी बात आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि कल भी आपकी कल क्लास थी, आज कल भी भी थी। हमने लाइव प्रैक्टिकल करा था सर। और आज भी लाइव आज भी। प्रैक्टिकल करा। हमने सारी पैडलाइन उठा के एलडीओ चेक हाँ, करे सारे। सभी प्रकार के एलडीओ, सभी प्रकार की शार्टिंग, फुल शार्ट, हाफ शार्ट, माइनर शार्ट, नैनो शार्ट, सारा का सारा हाँ। क्लियर है कॉन्सेप्ट। हाई बोर्ड, लो बोर्ड, नो बोर्ड, नो बोर्ड सारा क्लियर है। सब अगर ऑटो कोड बनता है ऑटो कोड वो भी तो अगर रीस्टार्ट लोगों पे आता है तो उनको क्या करना है? वो भी कर लेंगे। एलडीओ चेक करेंगे कौन सा चल रहा है, क्या अगर सीपीयू एमएमसी होते हैं तो पावर आईसी उठा के हम ऑब्वियसली एलडीओ चेक करेंगे। तो एलडीओ चेक करने का तरीका है हाँ, एक हेडलाइन ठीक है, पैडलाइन चेक कर सकते हैं हम। चलिए ठीक है, ऑल द बेस्ट।